なぜか。<laughs> thank <laughs> you देखिए ये खाली शिवसेना कांग्रेस और एनसीपी की बात नहीं है ये हमारी इंडिया अलायंस की बात है महाविकास आघाड़ी की बात है जिसके अंदर आप आप भी है समाजवादी पार्टी भी और अनेक दल इसके अंदर शामिल हैं और हम सब के उम्मीदवार श्री अरविंद सावंत जी है और हम लोग बहुत और जोश और अपने पन के साथ यहाँ शामिल हुए हैं हजारों की तादाद में आज जो है हिंदुस्तानी रास्ते पर उतरे जो इंडिया एयरलाइंस को और महाविकारी विकास गाड़ी को सपोर्ट करते हैं और इस उम्मीद के साथ उतरे हैं कि साउथ मुंबई की जनता झोली भर भर के हमें लाखों वोट से सा अरविंद सावंत जी को लोकसभाएं भेजने का काम करेगी कई मायनों में नहीं हम तो एक ही चीज को समझते हैं कि ताना शाह को खत्म करने वाला इलेक्शन है मोदी सरकार को खत्म करने वाला इलेक्शन है आप जानते हैं कि हिंदुस्तान के अंदर कितनी मिनिस्ट्री है और उतनी मिनिस्ट्री के अंदर कितने बीजेपी के नेता हैं उनके अलायंस से कितने नेता हैं कितने राज्य के अंदर कितने जो है बीजेपी अलायंस के मुख्यमंत्री है मगर टीवी चैनल के ऊपर कोई नजर नहीं आता कोई स्टेटमेंट देता नहीं है डिक्टेटरशिप हिटलर शाही इस मुल्क के अंदर विराजमान हो गई है उसे ख़त्म करना इंडिया अलायंस की जिम्मेदारी है और हिंदुस्तान की नागरिकों की जिम्मेदारी है जिस तरह 1947 के अंदर देश को फ्रीडम दिलाने के लिए लाखों लोगों ने रास्ते पर अपनी जान को कुर्बान किया शहीद हुए बलिदान दिया आज वो वक्त आ गया है कि देश के संविधान को बचाने के लिए डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर ने ये देश को जो निगाह से देखा था उस निगाह के अंदर हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई ये देश के एक परिवार के मान सम्मान थे मगर बीजेपी सरकार जब से 2014 से आई है ये देश को हिंदू और मुसलमानों के बीच में बांट कर हिंदुत्व का नारा देती है हमारे जो सम्मान्य महाविकास आघाड़ी के नेता हैं शिवसेना के जो प्रेसिडेंट हैं जो जिम्मेदार हैं उद्धव बाला साहब ठाकरे जी ने एकदम निष्पक्ष इस बारे के अंदर अपना एक लाइन में उन्होंने बात कर दी कि बीजेपी ये जो कह रही थी बाला साहब ठाकरे जी को और शिवसेना यूबीटी को ये कह रही थी कि आपने जो हिंदुत्व को छोड़ दिया मगर हम उनको सलाम करते हैं बाला साहब ठाकरे जी के परसन उद्धव बाला साहब ठाकरे जी को जो हमारे लिए बड़े सम्मानित हैं सभी पक्ष के लिए सम्मानित हैं उन्होंने ये कहा बीजेपी को मुंह तोड़ जवाब दिया कि अगर तुम्हारे जहन में हिंदू और मुसलमानों को अलग करने का मतलब हिंदुत्व है तो मैं ऐसे हिंदुत्व को नहीं मानता ये उद्धव बाला साहब ठाकरे का एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट है जो देश के अंदर जमहूरियत को एकता को अखंडता को और देश को जोड़ने के लिए उन्होंने कहा है और उनके ये स्टेटमेंट को और उनकी ये भावनाओं को पक्ष के लोगों ने आपको छोड़कर हट गए आपकी सरकार को गिरा दिया महाविकास आघाड़ी की सरकार जो कोविड में लोगों को जीवन दान देने का काम करी है ऐसी सरकार को भ्रष्टाचारियों ने जो है अपने भ्रष्टाचार को छुपाने के लिए गिरा दिया मगर उसके बाद भी महाविकास आघाड़ी के जितने कार्यकर्ता वफादार थे संयम रख के साथों में हाथ में हाथ मिला के खड़े रहे और ये दिन का इंतजार कर रहे थे कि ये लोकसभा का इलेक्शन कब आएगा और आज ये लोकसभा का इलेक्शन आ गया है और हम सब पूरे अज़म और पूरी हिम्मत के साथ आपके न्यूज़ के माध्यम से देश के सभी नागरिकों को ये बात पहुंचाना चाहते हैं कि अगर आपको अपने बच्चों का और ये देश का भविष्य चाहिए आने वाले दिनों में डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर के संविधान को ये देश में पूरा तालने को चाहिए तो पूरे हिंदुस्तान में इंडिया अलाइंस को आप वोट करें और साउथ मुंबई में जो है फ्लेमिंग टॉर्च को मशाल को मोहर लगाएं उसके आगे का बटन दबाएं और एकता के नाम पे और हिंदुस्तान के नाम पे जमहूरियत के नाम पे संविधान के नाम पर और इंडिया अलायंस महाविकास अगाड़ी के नाम पर अरविंद सावंत जी को लोकसभा में भेजने का काम करेंगे काय हे दे खरं म्हणजे विजयाचा संकेत आहे कारण आज आमचे लोकप्रिय उमेदवार अनिलजी देसाई यांचा नॉमिनेशन फॉर्म भरण्यासाठी जे तुम्ही गर्दी बघितलेली आहे ते गर्दी म्हणजे संकेत देते ते फॉर्म भरण्याची मिरवणूक नसून ही विजयी मिरवणूक आहे आणि जो जनतेचा आशीर्वाद आहे महाविकास आघाडीला तो नक्कीच मतदानाच्या द्वारे येत्या वीस तारखेला आमचं मशाल चिन्हावर बटन दाबून जनता नक्कीच अनिल देसाई साहेबांना आशीर्वाद देईल आणि लोकसभेत पाठवतील एवढा तरी विश्वास आम्हाला आहे आणि माननीय शिवसेना प्रमुख बाळासाहेब ठाकरे शिवसेना पक्षप्रमुख उद्धवजी ठाकरे आदित्यजी ठाकरे यांची जी, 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 जी मेहनत आहे प्रत्येक जिल्ह्या तालुक्यात जाऊन ते लोक जे मीटिंग करतात आणि जो आशीर्वाद आणि जनतेचा जो प्रतिसाद दिसतो त्या प्रतिसाद एवढा मोठ्या प्रमाणात आहे की शेवटी विजय हा प्रत्येक ठिकाणी निश्चित आहे फक्त मतदान झाल्यानंतर चार तारखेला कळेल की हे विजय कशा प्रकारे आम्ही स्थापन केलेला आहे आणि नक्कीच आम्हाला विश्वास आहे महाविकास आघाडी पस्तीस ते अडतीस जागा नक्कीच मिळवेल हा आम्हाला विश्वास आहे धन्यवाद जय हिंद जय महाराष्ट्र गेट मुंबई कोऑर्डिनेटर अरविंद सावंत के साथ पूरा मुस्लिम समाज मुस्लिम सेवा संघ की तरफ से अरविंद सावंत को शुभिक्षा देता हूँ और पूरे मुंबईकरों को मेरा यह निवेदन है कि वो भरपूर तरीके से इलेक्शन के दिन वोट करें ताकि वो वन साइड विन होके मुंबई को नेतृत्व दे जय जुदो ब्रिगेड मुंबई कोऑर्डिनेटर अरविंद सावंत के साथ पूरा मुस्लिम समाज मुस्लिम सेवा संघ की से अरविंद सावंत को कोभेच्छा देता मुंबईकरो को मेरा निवेदन है कि वो भरपूर तरीके से इलेक्शन के दिन वोट करे ताके वो वन साइड विन होके मुंबई को नेतृत्व दे जय जीत दक्षिण मुंबई अध्यक्ष काशीनाथ खोगे आम्ही सामाजिक ब्रिगेड शिवसेनेच्या युतीमध्ये आहोत महाविकास आघाडीचे उमेदवार भाई सावंत त्यांना प्रचंड मताने निवडून यावं त्यासाठी आता एक रॅली काढण्यात आली आणि बाईंचा अर्ज भरण्यात आला मी या ठिकाणी बघत आहे भरपूर मोठ्या प्रमाणात महाविकास आघाडीचे कार्यकर्ते उभे आहेत आणि आतापर्यंत विरोधी उमेदवार म्हणून कोणी निवड आलेलीच नाही आहे त्याचा अर्थ बिनविरोध येण्याचे चान्सेस जास्ती आहेत असं समजूया आणि अरविंद सावंत यांना या आपल्या माध्यमातून हे देतो पब्लिकला की तुम्ही जास्तीत जास्त मतं देऊन विजयी करा